अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्त कैसे हैं? खैरियत से हैं? ये देखें सब्जी इंजॉय वाले तोहफे हैं भाजी, इंजॉय वाले जावा के लिए, लबड़ के लिए बनाए जो तो खोई जो ते ब्रीड ले जाओ। ये देखें सब्जी कैसे मज़े में खा रही है। अभी क्लोज वीडियो बना नहीं सकता, करीब गए तो इन्होंने गायब हो जाना ऊपर, इसलिए भाईजान दूर से वीडियो बन रही है। ये करीब गया ना, ये देखें अभी जाऊंगा तो इन्होंने गैप हो जाए। देखिए मैं भाई ना तो दूरों दूरों रह के वीडियो बना रहा, किसी गल में समझ लेनी मेरी। मैं देखो हूँ तो चले गए ना, तो मैं फिर इंतज़ार करना पड़ेगा। भाईजान आपने सुना तो होगा दूर के ढोल सुहाने, तो मिसाल उत्थे बिल्कुल फिट नहीं होनी। भाईजान मैं इसलिए करीब नहीं लेके जा रहा, पास गया तो इन्होंने इसलिए हो जाना। ये देखा कि लेके जाऊँगा। वेरी गुड, नहीं गए, क्या बात है, क्या बात है। ये देखें भाईजान अच्छी डाइट का नतीजा। ये भी और ये देखें फीमेल ने दोबारा लाइन भी कर दिया, नेस्टिंग डालने का मौका ही नहीं मिला। ये देखें, ये है वजन, अच्छी डाइट का नतीजा। ये देखें भाईजान बच्चे भी निकल आए हैं बाहर बॉक्स से और अंडे दोबारा उसने दे दिए। ये देखें, वो देखो एक बजे कुट भी पई है माँ को, हम निकल जा बाहर, अंडे में दोबारा देते हैं, उनका हार नहीं मारना। तो ये देखो माशाल्लाह सब वो किस तरह ही है। ये देखें ना, ये जी मेरे अजीज, ये देखिए ओ भाई खुल जा, चलो चलो। ये देखिए ओ भाई ए देखो, अरे कम चेक करो। वेरी गुड।